Assalamualaikum guys, this is Abdul Basit Babar here and you are watching AB Vlogs। तो जनाब आज हम आए हैं एक नए अपडेट्स के साथ जो कि मैं आपको बताना चाह रहा था कि ईद के बाद जो पहले 15 दिन में काम हो चुका है स्टेडियम का उसका अपडेट्स देने आपको। सो गाइस आई एम हियर टू अपडेट यू। सो गाइस सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फ्लड लाइट्स की तरफ जो कि हम बात करेंगे स्टेडियम की जो लाइट्स होती है उसके बारे में जो कि लगने ही वाले हैं। तकरीबन स्टाफ से मेरी बात हो चुकी है, वो कह रहे हैं कि तकरीबन महीने आधे में इस पर काम स्टार्ट हो जाएगा। आपको दिखाई भी दे रहा होगा ये बिल्कुल सेम टू सेम जैसे कि दुबई क्रिकेट स्टेडियम में लगते हैं उसी तरह के सेम पेशावर में भी लगेंगे। और साथ में साथ इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि हर हफ्ते आपके लिए अपडेट्स की एक नई वीडियो ले आऊँ, लेकिन मेरी कुछ मसरूफियात है, कुछ और व्लॉग्स मैंने बनाने होते हैं, ट्रैवल करनी होती है, तो इसकी वजह से मुझे वक्त थोड़ा कम मिलता है। सो गाइज़ आगे बढ़ते हैं अपनी टॉपिक की तरफ जो कि स्टेडियम में हमारा काम है। हमारा टॉपिक है आज का कि स्टेडियम में काम कितना हो चुका है और क्या काम और करना है। सो गाइज़ इट्स द फर्स्ट स्टेप टू डू इट्स स्टैंड्स जो कि आपको दिखाई भी दे रहे होंगे, ये मुकम्मल तौर पे कंप्लीट हो चुके हैं। सिर्फ इस पर लाइट्स और शटर्स लगाना बाकी है। साथ में आपको साइड पे ये भी दिखाई दे रहे होंगे, ये दोनों स्टैंड्स भी कंप्लीट हो चुके हैं। और ग्राउंड व्यू में आपको दिखाना चाह रहा हूँ कि लोग पूछ रहे थे कि काम कितना हो चुका है ग्राउंड पे। सो जनाब ग्राउंड तो वैसे ही पड़ा है क्योंकि उस पर कंस्ट्रक्शन के बहुत ही ज़्यादा मटेरियल्स पड़े हुए हैं। साथ में आपको जैसे दिखाई दे रहे होंगे कि बहुत ही बड़ी मशीनरी के साथ ये लोग काम कर रहे हैं और बहुत ही खूबसूरत अंदाज में काम हो रहा है। इस खूबसूरत अंदाज का जो काम मैं आपको बता रहा हूँ किस तरह काम हुआ है उसका एक नज़ारा ये भी है, आप ख़ुद भी देख सकते हो। मैंने पहले भी जिस तरह की वीडियोज़ में आप लोगों को दिखाया है कि स्टैंड्स कंप्लीट हो चुके हैं। आगे काम इस पे बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है और काम हो रहा है। पहले ये स्टैंड्स टच नहीं थे एक दूसरे के साथ, अब आपको दिखाई दे भी रहे होंगे कि एक दूसरे के साथ इसकी टचिंग हो चुकी है। पहले सिर्फ पिलर्स लगे हुए थे और साथ में आपको ये भी देख रहे होंगे कि और पिलर्स की लगाने की तैयारी हो चुकी है। इंशाल्लाह कुछ ही दिनों में ये भी कंप्लीट हो जाएंगे, फिर इंशाल्लाह इसकी अपडेट्स मैं आपको दोबारा दूंगा। साथ में रह गए ये स्टैंड, इस स्टैंड्स पर बहुत तेज़ी के साथ काम हो रहा है। आपको नीचे दिख भी रहा होंगे कि जितनी मटेरियल इसकी पड़ी हुई है, तो काम बहुत ही तेज़ी के साथ हो रहा है। और इसकी पेविलियन जो है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट है। कंप्लीट तो वैसे भी है लेकिन आपको ग्राउंड में ये सब्ज़ रंग के ये ग्रीन ग्रिल्स जो दिख रहे होंगे, ये जो स्टेडियम क्राउड डिफेंस के लिए लगाए जाते हैं जो कि ताकि ग्राउंड स्टेडियम के अंदर ना घुस जाए, तो उसके लिए लगाने होते हैं। तो ऑलमोस्ट इस पे भी काम जारी होने वाला है और तकरीबन हो भी चुका है। कुछ जगहों पे ये लग भी चुके हैं लेकिन लगाने का काम अभी प्रोसेस हो रहा है। स्टाफ अभी भी ग्राउंड पे मौजूद है, जिस तरह आपको दिखाई भी दे रहे होंगे पीछे एक स्टाफ था। ऑफ द टाइम भी वो ड्यूटी कर रहे हैं, लेकिन काम जैसे भी मैं कहूँ माशाल्लाह से बहुत ही बेहतरीन जा रहे हैं। मैं अपनी अंदाज़े के मुताबिक आप लोगों को बताना चाह रहा हूँ कि इंशाल्लाह बहुत जल्द अक्टूबर या नवंबर में इंशाल्लाह इसकी कंप्लीटिंग हो जाएगी। एक इसका जो सीनियर बंदा है जिसके साथ मेरा अच्छा खासा ताल्लुक़ भी है, वैसे था नहीं लेकिन अभी बन चुका है 2-3 वीडियोस के बाद, तो उससे मेरी 1-2 दफ़ा मुलाकात हो चुकी है। उससे मैं ज़ाती तौर पर एक्सपीरियंस मैंने लिया, उससे मेरे साथ मुलाकात की मैंने उसके साथ और हमारी काफ़ी बातें हो चुकी है। उसने कहा कि इंशाल्लाह काम बहुत तेज़ी के साथ जारी है, अक्टूबर नवंबर तक इसकी इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं, कोशिश करते हैं कि इसकी हम कंप्लीटिंग आपको दे दें, कंप्लीट करके दे दें। सो गाइस आगे बढ़ते, एक और चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो जनाब बात यह है कि इस स्टेडियम पे वीडियोस बनाना ना मेरी मजबूरी है ना मेरा कोई ड्यूटी है, लेकिन इस स्टेडियम के साथ मेरी बहुत ही यादें वाबस्ता है क्योंकि मैं तकरीबन 3.5-4 साल तक इस स्टेडियम पे खेल चुका हूँ। मैंने प्रैक्टिसेस यहाँ पे की हुई है, तो मेरी यहाँ पे बहुत ही यादें हैं, बहुत ही ख्वाबें थी मेरी जो कि एक दिन मैं भी इंटरनेशनल प्लेयर बनूंगा, पाकिस्तान के लिए खेलूँगा। वही यादें, वही जो जज्बात है, वही ख़यालात जो है वो मुझे रुकने नहीं देती। तो इसलिए वजह से मैं
اس اسٹیڈیم کی بار بار آ کے یہاں پہ ویڈیوز بناتا ہوں. ویسے پروفیشنل انالیسز نہیں ہوں میں, نہ میں مجھے اچھی لگتی ہے کہ میں اس طرح کی ویڈیوز آپ لوگوں کی فورس کر کے بتاؤں, لیکن میری اپنا شوق ہے کرکٹ کے ساتھ جنون ہے. گائز نیچے دیکھ بھی سکتے ہو کتنی تیز ہوا چل رہی ہے, طوفان چل رہا ہے. اسی طوفان میں اس طرح تیز ہواؤں میں آپ کے لیے ویڈیو ریکارڈنگ کرنا میں سمجھتا ہوں کہ میرا اپنا جذبہ ہے کرکٹ کے لیے. یہ بن جائے میری ایک خوش نصیبی ہوگی کہ جس ٹوٹے پھوٹے اسٹیڈیم میں ہم کھیل رہے تھے وہ اپ گریڈ ہو کے ایک نیا اسٹیڈیم بنے گا. تو انشاءاللہ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو وہ وقت نصیب فرمائے جس میں ہم یہ اسٹیڈیم خوشیوں سے بھرا ہوا دیکھ سکے, پاکستان کی جیت اس میں دیکھ سکتے اور پوری پاکستان کی خوشی اس میں دیکھ سکتے. تو میری ویڈیو ہوتی ہے اختتام پذیر, مجھے اجازت دیجیے گا. السلام علیکم.